इस वीडियो में आपको मेंटेनेंस सुपरवाइजर का स्टेप नंबर 12 कॉफ़ी मशीन के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका ए पॉइंट है कॉफ़ी मशीन रेंट पर लगी हुई है। कॉफ़ी मशीन कॉफ़ी डे ग्लोबल लिमिटेड कंपनी से रेंट पर ली हुई है। बी, जब भी स्टोर में कॉफ़ी मशीन में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो पेंट्री हाउसकीपिंग या हाउसकीपिंग वाले मेंटेनेंस सुपरवाइजर को कॉल करके इन्फॉर्म करते हैं और मेंटेनेंस सुपरवाइजर कॉफ़ी डे ग्लोबल कंपनी में कॉल करके अमन जी को रिपेयर करने के लिए बुला लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये कॉफ़ी डे ग्लोबल कंपनी के अमन जी का कॉन्टेक्ट नंबर दिया हुआ है और ये आप देख सकते हैं कॉफ़ी मशीन की पिक है, कॉफ़ी डे लिखा हुआ है इसमें और ये ऊपर कॉफ़ी बीन्स डाले जाते हैं और यहाँ से कॉफ़ी निकलती है और ये कॉफ़ी के में कुछ बटन्स लगे हुए हैं। सी है, कॉफ़ी मशीन के रिपेयर की सर्विस रेंट में ही इंक्लूड होती है, तो मंथ के लास्ट में इसका मंथली बिल एडमिन डिपार्टमेंट में एडमिन हेड के पास आता है और एडमिन हेड उस बिल को अकाउंट्स डिपार्टमेंट में हैंड ओवर कर देते हैं। इसी के साथ स्टेप नंबर 12 कॉफ़ी मशीन का पॉइंट ए, बी और सी यहाँ पे ख़त्म होता है। इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच।